बच्चों, आज हम करेंगे जो हमने आज आपको लेसन करवाया है, जो पाठ करवाया है शरारतों का परिणाम, उसी से संबंधित हमारा ये व्याकरण का चैप्टर है। देखो, समान अर्थ वाले शब्द, समान अर्थ वाले शब्द होते हैं जिनका अर्थ एक समान होता है। ठीक है, जिनका अर्थ एक समान होता है। जैसे कि शरारती, शरारती यानी कि नटखट, शरारती का नटखट हो गया। शरारती का मतलब नटखट भी होता है। निगाह, निगाह यानी नजर, निगाह का मतलब होता है नजर। ठीक है। विष, विष जहर, विष जहर, विष का मतलब होता है जहर। बालक, बालक लड़का, बालक लड़का। ठीक है, तो ये हमारे समान अर्थ वाले शब्द हैं। ये क्या है? हमारे समान अर्थ वाले शब्द। ठीक है ना, ये समझ में आ गया ना। शरारती का नटखट, निगाह नजर या दृष्टि, विष जहर, विष जहर और बालक लड़का। ठीक है, इधर देखो, खाली स्थान में का, के, की में से एक लिखें। खाली स्थान में हमें क्या करना है? का, के, की में से एक लिखना है। जैसे शरारतों खाली स्थान परिणाम, शरारतों का परिणाम, हमारे पहले खाली स्थान में गया का, शरारतों का परिणाम। दादाजी की बातों, दादाजी डैश खालिस्तान, दादाजी डैश बातों, दादाजी की, दादाजी की बातों। गाय की पीठ, गाय की पीठ। सड़क के किनारे, सड़क के किनारे, तो आ गया ना का, के, की, के, ये आ गया हमारे खालिस्तान में, सड़क के किनारे। ठीक है, अब इधर देखो, उदाहरण समझकर डै और अड़ै से कुछ शब्द बनाने हैं हमें, डै से और अड़ै से। ठीक है, डै, डै से झंडा आ गया ना, इसमें डा, डै आ गया ना, झंडा। डमरू, डमरू और डंडा, झंडा, डमरू और डंडा। डै। पेड़, पतझड़, पेड़, डै की आवाज आ गई ना, डै की, पेड़, पतझड़ और जड़, पेड़, पतझड़ और जड़। बच्चों, हम जो शरारतों का परिणाम है, इसके हम प्रश्न उत्तर करेंगे। ठीक है, हमारा पहला प्रश्न है, अमन कैसा बालक था? अमन कैसा बालक था? अमन शरारती बालक था। कैसा बालक था? अमन शरारती बालक था। ठीक है, घर में अमन किस किस को तंग करता था? घर में अमन किस किस को तंग करता था? दादाजी को, दादी जी को, माँ को और दीदी को, इन चारों को तंग करता था। दादाजी को, दादी जी को, माँ को और दीदी को। ठीक है, अमन उदास होकर पेड़ के नीचे क्यों बैठ गया? हमारा तीसरा प्रश्न है, अमन उदास होकर पेड़ के नीचे क्यों बैठ गया? इधर देखो, क्योंकि पार्क में दूसरे बच्चों ने उसे अपने साथ खेलने से मना कर दिया था। क्योंकि पार्क में दूसरे बच्चों ने उसे अपने साथ खेलने से मना कर दिया था, इसलिए वो उदास होकर बैठ गया। प्रश्न नंबर 4, अमन को अस्पताल क्यों ले जाना पड़ा? अमन को अस्पताल क्यों ले जाना पड़ा? मधुमक्खियों के डंक मारने के कारण अमन के शरीर में विष फैल गया, इसलिए उसको अस्पताल ले जाना पड़ा। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमारा पांचवा प्रश्न और आखिरी प्रश्न है, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें कभी शरारत नहीं करनी चाहिए, हमें कभी भी शरारत नहीं करनी चाहिए और हमें अपने बड़ों का कहना मानना चाहिए। बच्चों, जो शरारत करते हैं उनका यही परिणाम होता है। जब कोई किसी दूसरे को हानि पहुंचाता है तो वो खुद भी उसको हानि पहुंचती है। तो इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें किसी को हानि नहीं पहुंचानी चाहिए, हमें किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, हमें शरारत नहीं करनी चाहिए। तो ये जो हमने आज लेसन किया है शरारतों का परिणाम, पहले मैं इसको क्या करना है, पहले इसको अच्छे से रीड करना है। आपकी बुक में आप क्या करोगे, इसको पहले अच्छे से पढ़ोगे। ठीक है, उसके बाद इसको समझोगे। इसके जो
उत्तर उन्हीं में है आपके। आपके जो उसके कठिन प्रश्नों के उत्तर हैं, कठिन शब्दों के, वो भी उसी के अंदर आपके बुक में ही है। ठीक है, या आप अपने पेरेंट्स से भी पूछ सकते हैं, स्कूल आएंगे तो हम आपको बताएंगे। ठीक है, और यहाँ भी हम आपको बता देते हैं, जैसे शरारती है, शरारती का मतलब होता है नटखट। ठीक है, बालक यानी कि बच्चा। ठीक है, इसके अलावा तंग करना, परेशान करना, ऐसे कुछ शब्द हैं जो इसमें शब्द अर्थ के रूप में है। ठीक है, तो इसमें क्या था, क्या क्या था, मन ने शरारती था तो परेशान हुआ, कभी गाय को पत्थर मार दिया, कभी कुत्ते को पत्थर मार दिया, और लास्ट में क्या किया उसने, मधुमक्खियों को छेड़ा, मधुमक्खियां उस पर चिपट गई और उसको काट लिया। ठीक है, जिसकी वजह से उसके शरीर में जहर फैल गया और उसको अस्पताल में ले जाना पड़ा। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें सिर्फ ये शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी किसी दूसरे प्राणी को, किसी इंसान को या किसी जानवर को हमें परेशान नहीं करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि जब हम ऐसा करते हैं तो हमें उसकी हानि हमें भी पहुंचती है, जैसे कि अमन के साथ हुआ। अमन के साथ भी ऐसा ही हुआ ना। तो ये इसके प्रश्न उत्तर हैं, ये कहानी का सार है। आपको क्या करना है, पहले अच्छे से कहानी को पढ़ना है और उसको याद करना है, लिख के देखना है, उसके बाद आप प्रश्न उत्तर पे आ जाएंगे। उसके बाद आप उसके एक एक प्रश्न को अच्छे से याद करेंगे। ठीक है, जैसे कि एक बार मैं फिर से रिवाइज कर देती हूँ इनको प्रश्न उत्तरों को। अमन कैसा बालक था? अमन शरारती या नटखट, अमन शरारती बालक था। हमारा दूसरा प्रश्न है, घर में अमन किस किस को तंग करना या परेशान करना, एक ही बात है, किस किस को तंग करता था? दादाजी को, दादी जी को, माँ को और दीदी को, इन चारों को परेशान करता था। अमन उदास होकर पेड़ के नीचे क्यों बैठ गया? क्योंकि पार्क में दूसरे बच्चों ने उसे अपने साथ खिलाने से, खेलने से मना कर दिया। अमन को अस्पताल क्यों ले जाना पड़ा? क्योंकि मधुमक्खियों के डंक मारने के कारण अमन के शरीर में विष फैल गया था, इसलिए उसको अस्पताल ले जाना पड़ा। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें कभी शरारत नहीं करनी चाहिए। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें अपने बड़ों का कहना मानना चाहिए और शरारत नहीं करनी चाहिए। ठीक है बच्चों, इसको अच्छे से